थोड़ा भी थ्रोटल दे रहा है, धड़ाहट का फ्रंट से साउंड नहीं आ रहा है। पहले क्या था कि बाइक को स्टार्ट करके जैसे थोड़ा थ्रोटल देते थे तो काफी झर झर का साउंड आने लगता। आप लोगों का स्वागत है एक नए वीडियो में। ये मेरे पास बजाज कंपनी का पल्सर 220 BS6 न्यू मॉडल का बाइक है। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि पल्सर 220 बाइक में सबसे ज्यादा फाइबर का यूज है। और फाइबर का यूज है, चलिए अच्छा बात है। 220 का मॉडल जो है ना काफी यूनिक लग रहा है देखने में। साथ साथ इसका फ्रंट से जो वाइजर है ना, इससे फर फर का काफी ज्यादा साउंड आते रहते हैं और इस साउंड के लेकर कस्टमर है काफी परेशान। और इसी साउंड को लेकर यहाँ पे देखिए बाइक के अंदर डबल टेप का काफी ज्यादा यहाँ पे यूज किया गया, जो कि आप लोग यहाँ पे लाइव प्रूफ देख रहे हैं। डबल टेप का काफी ज्यादा यूज किया गया था। अब इस फर फर वाइब्रेशन यानी कि सबसे ज्यादा वाइब्रेट जो करता है ना, फर फर का साउंड 220 बाइक का वाइजर करता है। और इस साउंड को कैसे रिमूव करना है, क्योंकि इससे पहले देख रहे हैं बाइक के अंदर डबल टेप का काफी ज्यादा यहाँ पे यूज किया गया है। अभी डबल टेप भी इसमें हम यूज करेंगे, बट टेप तो अभी खराब हो गया, इसका गम बाहर निकल गया है। तो बार बार वॉशिंग होता है तो टेप का क्वालिटी कुछ दिन में डाउन हो जाता है, जिसकी वजह से ऑटोमेटिक बाहर निकल जाता है। और इस बाइक का अभी हम फ्रंट से मीटर कॉल्ट असेंबल यहाँ पे देख रहे हैं ओपन कर रखे हैं। यार इसका सुई भी आगे पीछे हो गया, इसको भी सही करना है और इस कॉल्ट को यहाँ पे रिपेयर करना है। सबसे पहले बात कर ले तो मीटर कॉल्ट के अंदर देखिए ब्रैकेट लगाना, ये आगे पीछे हो रहा है। इस फिटनेस को भी थोड़ा टाइट करें, जब तक फ्रेम आपको टाइट नहीं रहेगा। इसके अंदर दिया है बूस्ट, इन सभी को कटिंग करके इसको थोड़ा टाइट करके रिपेयरिंग करना है। उसके साथ साथ फुल असेंबल इसको बाहर निकालने के लिए देखिए कुछ इस तरह से जो भी यहाँ पे फाइबर का बोल्ट लगा है ना, सभी बोल्ट को हम एक एक करके ओपन कर लिए। उसके साथ साथ ऊपर नीचे जो भी इसके अंदर बोल्ट लगा देखिए सभी बोल्ट ओपन किया तो नॉर्मल आसानी से इजी वे में ओपन हो गया। उसके जस्ट बाद मीटर कॉल्ड असेंबल बाहर निकालने के लिए दो यहाँ पे 10 mm का बोल्ट है, जो कि आपको इधर से ओपन हो जाएगा। एक बोल्ट आपको जस्ट यहाँ पे लगा रहता है, तो आप डीपली देख लीजिए। एक बोल्ट आपको जस्ट यहाँ पे मिल जाएगा 10 mm का, एक बोल्ट आपको इस तरफ से 10 mm का मिल जाए, जो कि फिट करते वक्त आपको हम डीपली कवर कर लेंगे। उस टाइम आपको बतला देंगे कि वाइजर असेंबल कैसे ओपन करना है। बट इसका साउंड का प्रॉब्लम जो उसको कैसे सॉर्ट आउट करना है, तो आप लोग वीडियो में अंत तक मिलिए। इससे पहले आप चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो चलिए फटाफट से हम प्रोसेस को कंप्लीट करते हैं। और देखिए जो भी बोल्ट है इसका सभी बोल्ट ओपन कर लिया। अभी इस बाइक से वाइजर असेंबल भी ओपन करना है, हेडलाइट ओपन नहीं करना, नॉर्मल वाइजर असेंबल ओपन करना। वाइजर असेंबल ओपन करने के लिए फ्रंट से यहाँ पे जो भी नट बोल्ट लगा था एक एक बोल्ट हम यहाँ से ओपन कर लिया। उसके साथ साथ अभी मिरर को ओपन करेंगे, 10 mm का दोनों बोल्ट ओपन करेंगे तो मिरर असेंबल हमारा खुल करके बाहर निकल जाएगा। जैसे मिरर बाहर निकलेगा तो वाइजर असेंबल बाहर निकल जाएगा बहुत जल्दी। इसके लिए आप एक यहाँ पे 10 mm का बोल्ट है, एक यहाँ पे 10 mm है, ये दोनों बोल्ट ओपन करना पड़ेगा। साथ साथ नीचे वाला बोल्ट ओपन कर ले, सभी बोल्ट ओपन है। उसके साथ साथ ये दोनों बोल्ट सब आपको ओपन करने की जरूरत नहीं, क्योंकि ये है ब्रैकेट असेंबल, जो लोहा है ना इसका वाइजर असेंबल का फ्रेम है, लोहा यहाँ पर टाइट है। उसके साथ साथ इसके ऊपर से वाइजर एंड हेडलाइट असेंबल टाइट है। चलिए फटाफट से पहले सभी बोल्ट को ओपन करते हैं, वाइजर असेंबल हम खोल करके बाहर निकालते हैं। देखिए सबसे पहले अभी हम ये देखिए मीटर कॉल्ड असेंबल है। इसके अंदर सबसे ज्यादा जो साउंड आता है बजाज पल्सर 220 में वो मीटर से आता है। और मीटर के यहाँ पे देखिए मीटर हमने फुल असेंबल खोल करके निकाल रखे बाहर। और मीटर के ऊपर देखिए जहाँ जहाँ वाइब्रेट करता है ना वहाँ एक दाग ऐसा देखने को आपको मिल रहा होगा। तो अभी इसके ऊपर क्या करेंगे, हम एक ब्लैक सा टेप लेकर के उसके ऊपर प्रॉपर टेपिंग है, ताकि ये मीटर जो है ना मीटर कॉल्ड यानी मीटर फ्रेम के अंदर परफेक्ट टाइट से फिटिंग हो सके। चलिए फटाफट से इसके ऊपर हम कुछ इस तरह से टेपिंग कर देते हैं। ब्लैक वाला टेप लेकर के इसके ऊपर हम टेपिंग करेंगे कुछ इस तरह से। देखिए मीटर के ऊपर हम परफेक्ट यहाँ पे चारों तरफ से राउंड करके टेपिंग कर दिया। यहाँ पे कुछ इस तरह से कट डाल दिया ताकि मीटर को इस पोजीशन पे इसलिए हमने टेपिंग किया कि मीटर कॉल्ड के बीचों बीच परफेक्ट सेटिंग होना। जैसे देखिए मीटर है नहीं, अभी इसके अंदर हम सेटिंग करेंगे तो टेपिंग वाला भाग इसके अंदर है। अभी मीटर जो है इसके अंदर टाइट से सेटिंग हुआ है, देखिए यहाँ पे। अब इससे क्या होगा कि मीटर जो हमारा वाइब्रेट नहीं करेगा। अब चलिए एक एक बोल्ट को यहाँ पे सभी स्क्रू को हम टाइट कर देते हैं। देखिए जो भी गैप था परफेक्ट मेंटेन हो गया। टेपिंग करके हमने मीटर को सेटिंग किया, जो भी गैप था यहाँ पे परफेक्ट मेंटेन हो गया। अब देखिए मीटर बिल्कुल भी वाइब्रेट नहीं कर रहा। जैसे ऊपर से मीटर कॉल्ट को दबा रहे हैं ना, पहले फर फर का साउंड आता था, अब यहाँ से बिल्कुल भी साउंड नहीं आ रहा है। सबसे पहले अगर आपको वाइजर से साउंड आ रहा है तो मीटर कॉल्ट को परफेक्ट आपको टाइट करना है। कुछ इस तरह देखिए हमने चारों बोल्ट को टाइट कर दिया। अब आपको ब्रैकेट को टाइट करना है। यहाँ से ब्रैकेट टाइट करने के लिए चलिए दोनों बोल्ट को हम ओपन करते हैं। उसके बाद ब्रैकेट में यहाँ पे करना है एक जुगाड़। ब्रैकेट को यहाँ से हम ओपन कर, मीटर वाला ब्रैकेट असेंबल था और दोनों बोल्ट से यहाँ पे ओपन किए। अब इसके अंदर में लगा है कुछ इस तरह का बूस्ट, जो कि आपको नॉर्मल इस बूस्ट को आपको बाहर निकाल लेना है। का अंदर जो एक वार्सल रहता है ना, दोनों वार्सल आपको एक एक करके दोनों बूस्ट में डाल देना, ताकि ये बूस्ट थोड़ा हाइट बढ़ जाएगा। तो फिर इस रबर के अंदर थोड़ा हाइट ज्यादा हो जाएगा। देखिए अभी प्रॉपर बराबर में आ रहा है, लेकिन ये थोड़ा ऊपर रहेगा ना तो परफेक्ट टाइट हो जाएगा। तो चलिए दोनों बूस्ट में हम आपको एक एक जुगाड़ कर रहे हैं। टोटल यहाँ पे हम 4 ठो वार्सल लिए हैं और 2 बूस्ट है। बूस्ट को आप कटिंग कर सकते हैं या नहीं तो इसके अंदर आप वार्सल डाल सकते हैं।
एक वाशर डाल दिए, आप जरूरत के हिसाब से वाशर डालिए। फिलहाल मैं यहाँ पे 2 वाशर का यूज करूंगा, 2 इसके अंदर डाल दिए, 2 वाशर हम इस बूस्ट के अंदर डाल दिए, 2 वार्सल हम इस बूस्ट के अंदर डाले, 2 इसके अंदर डालते, 2 वार्सल जो हम इस बूस्ट के अंदर डाले, कुछ इस तरह से हम इसको सेटिंग कर देते हैं। एक बूस्ट को परफेक्ट सेटिंग के, दूसरे वाले को भी हम यहाँ पे सेटिंग कर देते हैं। और जस्ट उसके बाद आपको मीटर के अंदर इसको कर देना है कुछ इस तरह से सेटिंग। दोनों को दोनों यहाँ पे रख दिए। अब चलिए दोनों बोल्ट को हम यहाँ पे टाइट कर देते हैं। बोल्ट प्रॉपर टाइट होगा फिर रबर जो है दब जाएगा, फिर इसमें वाइब्रेट का प्रॉब्लम नहीं आएगा, बिल्कुल भी आगे पीछे नहीं हो रहा है। अरे ब्रैकेट ढीला रहेगा तो भी फर फर का आपको नॉइज देखने को साउंड आएगा। ये सब तो आपको छोटा छोटा पार्ट को बारीकी बारीकी से आपको चेकअप करना है, इंस्पेक्शन करना है। तो गाइस देखिए यहाँ पे बाइक का हम फ्रंट से वाइजर सभी पार्ट को हम ओपन कर लिए। यहाँ पे देखिए अब जहाँ जहाँ आपको देखिए, मान लीजिए वाइजर यहाँ पे थोड़ा घिसा हुआ लग रहा है, समझ जाए यहाँ पे आप वाइजर टच कर रहा है इससे, इसलिए वाइब्रेट पे यहाँ पे घिस गया। तो यहाँ पे आपको थोड़ा जुगाड़ करना है। जैसे यहाँ पे देख लीजिए घिसा हुआ है, उसके जस्ट बाद आपको वाइजर में भी देख के पता चल जाएगा। देखिए जैसे वाइजर में यहाँ पे घिसा हुआ है, यहाँ पे थोड़ा डालना है जुगाड़, इस फेस में आपको थोड़ा जुगाड़ डालना है। जहाँ जहाँ आपको दग्गी लग रहा है ना, वहाँ पे आपको थोड़ा इस तरह का आपको ट्यूब को काट लेना है। बाइक का आपको ट्यूब लेकर के ट्यूब को कटिंग करना है। डबल टेप का आपको यहाँ पे यूज बिल्कुल भी नहीं करना। डबल टेप कुछ ही देर में आपको गल पच जाता है, इसलिए आपको नॉर्मल सबसे बेस्ट रहेगा, आपको ट्यूब को ही यूज करना है। जहाँ से यहाँ पे लग रहा है ना वाइजर में, देखिए यहाँ पे दागी है, यहाँ पे थोड़ा फेविक्विक डाल दिए। जस्ट उसके बाद देखिए यहाँ पे थोड़ा दागी था, यहाँ पे हमने थोड़ा टेपिंग कर दी। यहाँ पे फेविक्विक थोड़ा डाल के एक टेप लगा दिए, फेविक्विक डाल दिए ट्यूब डाल के। थोड़ा थोड़ा आपको ट्यूब के ऊपर इस तरह से फेविक्विक डालना है, ट्यूब यहाँ पर डाल देना है, ताकि देखिए जो जो पार्ट बॉडी से टच कर रहा है वहाँ पे, यानी कि उस सभी फेस में थोड़ा थोड़ा आपको ट्यूब काट के डालना है। देखिए फेविक्विक हम इसलिए डाल देते हैं कि फिट करते वक्त ट्यूब बाहर न निकल जाए। अब जस्ट उसके बाद फ्रंट वाले पार्ट पे आ जाते हैं। फ्रंट में आपको भी ट्यूब का जुगाड़ करना है। यहाँ पे जैसे ट्यूब का थोड़ा कटिंग करना है बारीकी सा। डबल टेप यहाँ पे मैं लगाने के लिए नहीं बोला, फिर साला डबल टेप जो है ना वो गल पच के क्या होता है, निकल जाता है बाहर, इसलिए कुछ इस तरह देखिए हमने जुगाड़ बना है। और इसके फेस में इस तरह से आपको ट्यूब को चिपका लेना है ऐसे से। तो क्या देखिए परफेक्ट कुछ इस तरह से हमने इसको ट्यूब को कटिंग करके डाल दिया यहाँ पे, ताकि अब जो गैप था ना वो गैप मेंटेन हो। जहाँ जहाँ पे दगी था वहाँ पे हमने ट्यूब को कटिंग करके डाल दिए। जो भी फेस पे यहाँ पे देख लीजिए, मान लीजिए यहाँ पे था, इस पोजीशन में हमने ट्यूब को कट करके डाल दिया। अब चलिए वाइजर को पहले हम बाइक में करते हैं सेटिंग। देखिए वाइजर को हम परफेक्ट सेटिंग कर लिए, और देखिए यहाँ पे जो डाले थे ना ट्यूब कटिंग करके, अब देखिए बाहर भी नहीं आया, प्रॉपर फेस में आ गया, वाइजर परफेक्ट टाइट हो गया। उसी तरह से हमने यहाँ पे ट्यूब कटिंग करके डाले था। अभी इसके अंदर ग्रिल सेटिंग नहीं किया, ग्रिल भी सेटिंग करेंगे। उसके साथ साथ थोड़ा कटिंग ट्यूब अंदर हमने भी डाले थे, और थोड़ा थोड़ा ट्यूब देखिए हमने यहाँ पे जुगाड़ क्या किया है, ये खुद का दिमाग यूज कर रहे थे। आप लोग भाई आप लोगों से मांग कुछ नहीं रहे, एक सब्सक्राइबर मांग रहे थे। चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। देखिए एक दूसरे के सपोर्ट से ही आगे बढ़ते हैं, तो आप लोग मेरा सपोर्ट कीजिए, कोऑपरेट कीजिए और चैनल सब्सक्राइब कीजिए। थोड़ा थोड़ा यहाँ पे ट्यूब डाल रखे, जस्ट 10 mm वाले बोल्ट को टाइट कर दे। बोल्ट ढीला में हमने यहाँ पे ट्यूब डाल दी। अब 2 ट्यूब आपको इस तरह से लेना है जो कटिंग कर ले। डबल टेप हम यहाँ पे यूज नहीं की, डबल टेप गल पच जाता है। और एक ट्यूब आपको मिरर वाली इस हॉल में इसके अंदर से सेटिंग करना। देखिए जो हॉल है ना, इसके हॉल में यहाँ पे अंदर सेटिंग करना, ताकि इसका बूस्ट भी परफेक्ट काम नहीं करेगा तो भी ये साउंड आएगा। अभी इस हॉल के अंदर थोड़ा ट्यूब को कटिंग करके सेटिंग कर ले। 2 ट्यूब का कटिंग हम कुछ इस तरह से किया है। चलिए दोनों बूस्ट में एक एक करके हम सेटिंग कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पे कोई मैकेनिक भाई लोग यहाँ पे डबल टेप का यूज किया, लेकिन डबल टेप में हुआ क्या, यहाँ से देखिए किस तरह से कट चुका है। तो अभी क्या करेंगे, जिस तरह से यहाँ पे डबल टेप का यूज किया और यहाँ पे देखिए दागी है, इस सब पॉइंट पे हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा करके ट्यूब का सेम साइज में कटिंग करके फेविक्विक से जाम कर देंगे। तो फ्रेंड देखिए कुछ इस तरह से हमने फाइबर के अंदर देख रहे हैं, देखिए टेपिंग कर दिए, ट्यूब को कटिंग करके फेविक्विक से जाम किया है। डबल टेप आप देख रहे हैं गल पच के कट जाता है कुछ, इसलिए हमने टेप भाई जुगाड़ के लिए, ये जो टेप ट्यूब है ना वो डबल टेप का भी नहीं काम करेगा। डबल टेप आता है बैलून वैलून को बर्थडे वर्डे में चिपकाने के काम आता है, बाकी जुगाड़ में डबल टेप नहीं काम करेगा। जुगाड़ में परफेक्ट ट्यूब और फेविक्विक ही काम करेगा, जो कि कुछ इस तरह से देखिए हम यहाँ पर डाल रखे। अब चलिए फटाफट से नीचे हम इस कैबिनेट को सेटिंग कर देते हैं। तो गया यहाँ पे देखिए वाइजर हम परफेक्ट टाइट कर लिए। नीचे से यहाँ पे जो भी इसका ब्रैकेट फ्रेम था सभी को एक एक करके यहाँ पे देख रहे हैं जुगाड़ टेक्नोलॉजी से हमने ट्यूब डाल के यहाँ पे सभी को टाइट कर दिया परफेक्ट। अब देखिए बिल्कुल भी यहाँ से साउंड नहीं आ रहा है, परफेक्ट ये साउंड नहीं आ रहा है। अब यहाँ पे मीटर कॉल्ड एसेंबल को हम सेटिंग करेंगे, जो कि यहाँ पे 2 10 mm का बोल्ट रहता है। दोनों बोल्ट को ओपन के मीटर कॉल्ड एसेंबल और बाहर निकल गया फुल एसेंबल। अब चलिए फटाफट से आप मीटर कॉल्ड एसेंबल को सेटिंग करते हैं।
मीटर कोल्ड में भी थोड़ा बहुत जुगाड़ करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे बाइक का हमने परफेक्ट यहाँ पे मीटर कोल्ड परफेक्ट तरीका से यहाँ पे सेटिंग कर दिया। एक एक बोल्ट यहाँ पे ओपन है, यहाँ पे कुछ भी जुगाड़ नहीं किया, लेकिन वाइजर ग्लास सेटिंग करेंगे तो यहाँ पे थोड़ा बहुत हम डबल टेप का यूज करें, क्योंकि ग्लास यहाँ पे थोड़ा परफेक्ट बैठ नहीं रहा था, थोड़ा अलगा हुआ रह जाता है, ऊपर रह जाता है, इसलिए हम डबल टेप का यूज किया। जो भी गैप रहेगा ना, गैप को परफेक्ट मेंटेन कर लेंगे। उसके साथ साथ देखिए दो ठो यहाँ पे हम 10 mm का बोल्ट को हम यहाँ पे टाइट करेंगे। देखिए यहाँ पे डबल यहाँ दो ठो यहाँ पे 10 mm का बोल्ट हम टाइट करेंगे, क्योंकि मीटर कोल्ड के लिए। जो देखिए यहाँ पे एक होल दिख रहा है ना, एक बोल्ट यहाँ पे 10 mm का टाइट करेंगे, एक बोल्ट हम यहाँ पे 10 mm का टाइट करेंगे, तो हमारा मीटर कोल्ड वाला ब्रैकेट है परफेक्ट टाइट हो जाएगा। चलिए दोनों बोल्ट को टाइट करते हैं, वाइजर ग्लास सेटिंग करेंगे, एक एक करके यहाँ पे स्क्रू सबको टाइट करेंगे। अगर यहाँ पे जो थोड़ा थोड़ा लॉक रहती है, लॉक टूट गया तो यहाँ पे डबल टेप का यूज करके उसके बाद ही सभी स्क्रू को टाइट करना है। अगर लॉक परफेक्ट सही है, नॉर्मल आप लॉक को सेटिंग करके एक एक स्क्रू को टाइट कर दीजिए, फरफराहट का या झरझराहट का फरफराहट का कुछ भी नॉइज नहीं आएगा, बिल्कुल साउंडलेस रहेगा बाइक। और ये प्रॉब्लम देखिए नया नया बाइक में झरझर झरझर का काफी नॉइज आ रहा है। अगर आप लोग झरझर का साउंड से काफी परेशान है तो हमारे वर्कशॉप को आप विजिट कर सकते हैं। हमारा वर्कशॉप है बिहार के मधुबनी जिला में, खजौली प्रखंड में। तो क्या देखिए बाइक में एक एक बोल्ट को हम टाइट कर लिए, वाइजर का, मीटर कोल्ड का, मिरर सभी काम मेरा फाइनल कंप्लीट हो चुका है। अब देख लिए जुगाड़ किस तरह से हमने, यहाँ पे दोनों का दोनों ग्रिल हमने परफेक्ट सेट है, ग्रिल के अंदर लॉक रहता है, नॉर्मल इजी वे में सेटिंग हो जाएगा। काफी भाई लोग को देखते हैं यहाँ पे फेविक्विक और डाल देता है, ऐसा नहीं करना, ग्रिल आपको मार्केट में अलग से भी मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए सभी काम मेरा बाइक का फाइनली कंप्लीट होगा। आप कहीं से भी, जैसे पहले इस तरह से दबाते भी तो झरझर का साउंड आ रहा था, अभी बाइक को हम यहाँ पे स्टार्ट कर रहे हैं। देखिए बाइक को स्टार्ट करके थोड़ा भी थ्रोटल दे रहा है, झरझराहट का फ्रंट से साउंड नहीं आ रहा है। पहले क्या था कि बाइक को स्टार्ट करके जैसे थोड़ा थ्रोटल देते थे तो काफी झर झर का साउंड आने लगता, जिस साउंड के लेकर क्लाइंट जो है काफी परेशान हो रहा था, काफी डेडिकेट फील हो रहा था साउंड सुनने का। बाइक ड्राइव कर रहे हैं और कोई पार्ट से साउंड आते रहता है तो सुनने में काफी खराब लगता है। इसके लिए हमने देख लिया आप किस तरह से हम जुगाड़ किए, सभी पार्ट को एक एक ट्यूब से फेविक्विक डाल के किस तरह से जुगाड़ कर दिया, अब बिल्कुल भी साउंड नहीं आएगा। अगर आप लोगों के बाइक में इस तरह से साउंड आ रहा है तो वीडियो के अंदर 2 ट्रिक हम बतलाए, उस ट्रिक का फॉलो कीजिए, साउंड आपके बाइक से 100% रिमूव हो जाएगा। आपको किसी नेक्स्ट टॉपिक के वीडियो चाहिए बजाज पल्सर 220 का, तो आप हमें कमेंट करके बतला सकते हैं। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर।